श्री अकाल गुड मॉर्निंग जिस तरह आप चीज़ को समझा कि मेडिटेशन एक आंतरिक यात्रा है इनर जर्नी है तो इसी चीज़ को आगे समझते हुए आप महसूस करेंगे कि जो भी थॉट्स हैं फीलिंग्स हैं वो मेरे अंदर ही क्रिएट हो रही हैं कोई भी सिचुएशन है कोई भी रिलेशनशिप है वो सारिया चीज़ा बाहर है लेकिन आंतरिक जगत विच उस सिचुएशंस और रिलेशंस में लेके जो भी थॉट्स क्रिएट हो रहे हैं जो भी भाव उत्पन्न हो रहे हैं जो भी फीलिंग्स महसूस हो रही हैं, वो वो कितने क्रिएट हो रही हैं, वो अंदर ही क्रिएट होंदिया हैं आई एम द क्रिएटर ऑफ एवरी थॉट एंड फीलिंग इस चीज़ को आप पहला रियलाइज नहीं करते हैं, लेकिन जिस तरह मैडीटेन प्रैक्टिस करते हैं तो ये फीलिंग बहुत बहुत स्पष्ट हो जाती है कि मैं ही हर थॉट न उत्पन्न कर रही है हर संकल्प मेरी ही रचना है तो अपनी इस यात्रा नो होर गहराई लजान वास्ते लेते मिल के एक्सपीरियंस में तो बहुत शांत शांतचित होकर कंफर्टेबली अपनी मेडिटेशन स्पेस में बैठ जाए बॉडी पूरी तरह रिलैक्स करके आराम बिल्कुल शांति अपने माइंड मैसेज देना है कि मेडिटेशन टाइम है फोकस टाइम है, इस तरह जो मन पूरे विस्तार है बाहे जगत विच उलझा होया है मैसेज मिलता है सिग्नल मिलता है कि हम सब कुछ समेट लेना है और एकाग्र होकर बैठना है मन की चंचलता को रोकने वास्ते क्लियर मैसेज देना बहुत जरूरी है मन तो मेरा मित्र है बिल्कुल शांत महसूस करें अपने आप बड़े ही अपनी दिनचर्या तो कोई भी एक घटना कोई भी एक सिचुएशन अपने मन की स्क्रीन के उत्ते ले आवे कोई भी सिचुएशन इस तरह महसूस करा जिस तरह एक मूवी देख रहे हैं अपने आप न उस मूवी देखना है की होया सी उस सिचुएशन विच और कौन सी वो सिचुएशन बाहर है मेरे अंदर की थॉट्स चल रहे सी किस तरह मैं फील कर रही थी सिचुएशन चाहे कुछ भी हो वो बाहर है आउटर वर्ल्ड है बाह्य जगत है मेरे अंदर की चल रही है सी वो थॉट्स वो फीलिंग्स कौन क्रिएट कर रहा है सी मन मेरा मन जब तो मेरा है तो मेरे अकॉर्डिंग चलता है ना कि बाहरी सिचुएशन के अकॉर्डिंग हर संकल्प हर पाओ हर रिस्पांस मेरी चॉइस है मैं अपनी इस चॉइस को लेके अलर्ट है उन उस सीन नो जो अखा दे सामने आप देख रहे थे अपनी मन की न देख रहे उनु समेट के हम वापस अपने आप महसूस करना है जदो भी मन इधर उधर भटके तो पूरा ध्यान ब्रीदिंग उत्ते ले आना है कद भी मेडिटेशन शुरू कर लगे पहला बॉडी स्थिर करके फिर मन को स्थिर डीप ब्रीथिंग यूज करना है इस तरह होना कि हर रिस्पोंस मेरी ही चॉइस है कि जो आप अंदर अपने अंदर गहराई ना उतर महसूस करा अपने आप न तो ये अपने आप को समझ वास्ते इस आंतरिक यात्रा का पहला पड़ाव है अपने आप को समझना अपने आप को जानना मेडिटेशन का यही लक्ष्य है। आज जैसी सारा दिन बार-बार यही प्रैक्टिस करेंगे। एक मिनट, दो मिनट, अपने आप नो ये याद दिलाएंगे कि हर रेस्पॉन्स मेरी ही चॉइस है।